वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। समीर यूट्यूब चैनल पे बने रहें। आप लोग देख सकते हैं हमारे कंडेलगंज का मोहल्ला कितना अच्छा बनाया जा रहा है। ये देखिए भाई, हमारे सब लोग गांव के हैं। कितनी बड़ी बड़ी यहाँ पर ताजिया है भाई आ रही है। मेन रोड पे भाई इतनी भीड़ लगा है भाई, देख सकते हैं। यहाँ पर बगल में पूरा खेती खेत है भाई, बीच रोड पे इतनी भीड़ है, देख सकते हैं भाई। हम लोग देखिए टेम्पो पे बैठे हुए हैं। ये लोग ताजिया ला रहे हैं और सब लोग चल रहे हैं पीछे पीछे भाई। यहाँ पर हम जो टेम्पो पे बैठे हुए हैं वो टेम्पो पे पानी वानी मिलता है भाई। ये देखिए भाई, चलो पीछे से आपको दिखाते हैं। ये देखिए भाई, यहाँ ये टेम्पो पे पानी मिलता है। ये देखिए सब लोग पानी मांग रहे हैं भाई। कितने लोग हैं भाई, देख सकते हैं भाई। ये देखिए हमारे गांव के कितनी बड़ी बड़ी ताजियाँ हैं यहाँ पर, जो आप लोग को दिखाते हैं आगे। हमारे गांव का ढोल बज रहा है, बहुत अच्छा ढोल बज रहा है। सब लोग उसके ऊपर खड़े भी हैं, जो अभी दिखाते हैं। ये देखिए भाई, कितने लोग हैं भाई यहाँ पर। ये देखिए भाई, बहुत लोग हैं यहाँ पर, तुम गिन नहीं पाओगे यहाँ पर। ये देखिए भाई, आगे भी बहुत लोग हैं, भीड़ ही भीड़ लगी है पूरी, आगे पीछे सब लोग हैं। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। अगले वीडियो में मिलते हैं।